आईपीएल का एक मैच जो हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला स्टेडियम में खेला जाना था, तकनीकी खराबी के चलते रद्द कर दिया गया। दरअसल मैच के दौरान स्टेडियम की फ्लड लाइट काम करना बंद कर गईं। यह मैच शाम को हो रहा था और पर्याप्त रोशनी के बिना खेलना संभव नहीं था। इसलिए मैच अधिकारियों ने खिलाड़ियों की सुरक्षा और खेल को ध्यान में रखते हुए मैच को रद्द करने का फैसला लिया। इस दौरान तकनीशियनों द्वारा बार बार लाइट्स को ठीक करने की कोशिश की गई, लेकिन समस्या समय रहते हल नहीं हो सकी। इसके चलते हजारों दर्शकों को निराशा का सामना करना पड़ा। यह घटना आईपीएल जैसे बड़े टूर्नामेंट में दुर्लभ है और इससे संबंधित टीमों के पॉइंट्स टेबल पर भी असर पड़ सकता है।